असल वरम्ह हज़रत जी की कुर्बानी बहुत ही प्यारा बयान बयान मुश्ताक बाई जजाक ने ने बोला ने लिया सब मौलाना की कुर्बानी उनकी कुरान उनकी फिकर एक घर कुर्बान हुआ एक घर फाके में आए एक खानदान ने अपने जेवर कुर्बान किए एक घर घर ने अपने चौपन गांव अल्लाह के राह कुर्बान किए अल्लाह ने उसकी बरकत और कुर्बानी की उनके अंदर की दर्द और कुरन की लाज रखकर पूरी दुनिया में दावत की मेहनत को चलाया अलग अगर मना लिया दुनिया में कहीं नहीं गए पूरा हिंदुस्तान में नहीं फिरे हिंदुस्तान के चंद मुकाम तक के जाना मिलता है हिजाज में जाना मिलता है हटकर उसके अलावा आप कहीं नहीं गए लेकिन आपकी फुड़न आपकी फिक्र आपका दर्द आपकी बेचैनी अल्लाह ने पूरे आलम में पूछा तुम आवाम से आठाना मांग रहे हो तब तो तुम्हें अपना बंदा रुकिए अल्लाह की राह में लगाना पड़ेगा तब आवाम आठाना देने पर तैयार होगी तुम जिस कुर्बानी की दावत उम्मत को दे रहे हो उसके अगली कुर्बानी पर अगर तुम तो नहीं खड़े हैं हमारी दावत में जाननी हो रोर एक बात सीरत हमारे सामने पहले नबी के पेट पर एक पत्थर बंधा फिर उम्म दो पत्तर बंदे फिर उम्मत के लिए एक पर पत्तर बांधना आसान हुआ पहले नबी के ग्यारह घरों में फांसी आए फिर उम्मत के लिए अपने गभूक का बर्दाश्त करना आसान हुआ पहले आकाश मकीलम ने अपने खानदान और अपने अजीजों को अल्लाह की रामे जान देने के लिए तैयार किया फिर उम्मत का जान देना आसान हुआ और अगर हमारी कुर्बानियां नहीं बढ़ी तो फिर में आपके पास बोलने वाली जबान है तो लोगों के पास देखने वाली निकाय हैं जब हमको देखेंगे क्या जो कह रहे तो खुद करते हैं नहीं इससे हमें अपनी कुर्बानी को बढ़ाते हैं और आप कुर्बानी पे आगे बढ़ोगे आपका मामला भी साथ चलेगा और कुर्बानी के मायने के कुर्बे रबानी जो देगा कुर्बानी वो अल्लाह के करीब होगा और करीब वालों की सुनी जाती है मौलानी सुल्ताब ने कहा करते थे इतनी कुर्बानी दो अल्लाह तुम्हें अपने करीब कर दे फिर तुम जो कहोगे अल्लाह कर दे फिर तुम जो कहोगे अल्लाह कर और अल्लाह के इरादे का नाम ही वजूद है हम तो अपनी हिदायत में अल्लाह के मोहताज है हम क्या किसी को हिदायत दे सकते हैं हम तो अपने निकलने में उसके मोहताज है हम क्या किसी को निकाल सकते हैं हम तो अल्लाह कहने में उसकी टोपी के मोताजे हम क्या किसी को दीन पर ला सकते हैं लेकिन मेरा अल्लाह बड़ी कुदरत वाला है अगर अल्लाह को मना ले अल्लाह हमें भी देगा और अल्लाह ने जरिया बनाएगा हजारों लाखों इंसानों की हिदायत का देख अकेले मोला ने लिया सब रहमतुल्लाह की कुर्बानी उनकी कुरान उनकी फिक्र एक घर कुर्बान हुआ एक घर फाके में आए एक खानदान ने अपने जेवर कुर्बान किए एक घर घर ने अपने चौपन गांव अल्लाह की राह में कुर्बान किए अल्लाह ने उसकी बरकत और कुर्बानी की उनके अंदर की दर्द और कुरन की लाज रखकर पूरी दुनिया में दावत की मेहनत को चलाया हर अब ने लिया दुनिया में कहीं नहीं गए पूरा हिंदुस्तान में नहीं फिरे हिंदुस्तान के चंद मुकाम तक के जाना मिलता है हर हिजाज में जाना मिलता है, है का उसके अलावा आप कहीं नहीं गए लेकिन आपकी फुड़न आपकी फिक्र आपका दर्द आपकी बेचैनी अल्लाह ने पूरे आलम में पहुंचा दिया हम लोग मेरे दोस्त इंडोनेशिया गए इंडोनेशिया के वो जजीर वो जजीरे जहां अब भी मेरे दोस्तों सिर्फ चा, खास शाल बांधने का रिवाज है सिर्फ आगे लंगोर बाकी पूरा जितना वहां तक के लिए अल्लाह की बात पहुंची वहां वा, वा, वहां भी काम करने वाले लोग पहुंचे बाकी वो लोग जब आए उनकी जो बातें आई तो रश रश्क आया कल्याण जाए तो वो जो वो जंगल वो जसीरे बहुत अच्छे और पूरी दुनिया में तुम्हें जब एक अकेली की कुरन फिक्र उनकी कुर्बानी अल्लाह पूरे आलम को दीवाना बना सकती है ये भोपाल का ये एमपी का, का काम करने वाले पुरानों का मजमा अगर ये मजमा कुर्बानी पर आए यह मजबा फ और दर्द के साथ आए क्या अल्लाह इस मजबे को पूरे आलम के लिए कबूल नहीं कर सकता और अल्लाह पूरी दुनिया का वाकस इनकी कुर्बानी के मकसद से नहीं तोड़ सकता मेरे अल्लाह के लिए कोई चीज मुश्किल नहीं बल्कि जितना जमाना नबीय पाक्रस्त जमाने से तो दूर होता जाएगा उतनी कुर्बानी की कीमत बढ़ती जाएगी उतना कुरबानी का अगल बढ़ता जाएगा मामून चीज हुई ऐसे में दोस्तों हालात का हल है कुर्बानी का बढ़ाना पैदल जमातों का चलाना हालात ना बैठे रातों की नींद कैसे आ रही उम्मत के हालात सुनकर अपने इलाकों के हाल सुनकर अपनी पूंजी अपने हाथों जाया होता देखकर है तो रातों की नींद उड़ जाए मना नहीं लिया सब तो है तो यही था बीवी पुष्टि क्यों तड़प रहे हो क्या गम है कल्ला की बंदी तुझे पता चल जाए मेरे सीने में क्या गम है तब तो स्तर पर तड़पने वाले एक नहीं होंगे दो तो। होंगे किसी की शबे वस्ल सोकर कटेगी किसी की शबे हिजर रो कर कटे इलाही ये कैसी शब है हमारी न सोकर कटे है न रो कर कटे वो बेचैनी थोड़ा तड़प हाँ अल्लाह में बेचैनी अता फरमाए जब चलोगे फिरोगे ना जब कुर्बानियां दोगे ना अल्लाह तो का उतर तो दर्द और हम अता फरमाएगा हमें बातों का सभी पड़ता वो तो आदमी के अंदर के दर्द हम कसा नब्बे साल पहले ही मेरे जो सोनी अंजाम में बंगले वाली मस्जिद एक नहीं आवाज चली अल्लाह ही करते हैं अल्लाह ही से होता है अल्लाह ही ने किया है और दुनिया ने देख ली दोनों आवाज का अंजाम क्या हुआ एक को अल्लाह ने क्या बुलंदी ली और एक आवाज ऐसी मिट्टी और ऐसी टूटी कि दुनिया में देखने उनकी दिक्कत को आवाज की आवाज काफी रखती है इसमें जाति कुवत है पूरा यकीन और बसीरत हो मेरी सुई दागे के मसले से लेकर मेरी जन्नत जहनम के मसले का अल्लाह ने सुबह मेहनत रखा और हमारा यह अमला मेरे दोस्तों बड़ी कुर्बानी से बना है दोस्तों ये तकरीरों से नहीं बना ये कैशिटों से नहीं बना ये किताबों से नहीं बना कितनी जमातों की जलत फिर कितनी कुर्बानियां दी गई कितनी औरतें मेरे दोस्तों तो दो औरतों की तड़प है कितने मेरे दोस्तों बच्चों की आए हैं कितनी मर्दों की कुर्बानियां हैं कितने मेरे दोस्तों जानो माल खपा है और कितना करोड़ों का सरमाया लगा है तब कहीं जाकर यमला अमला वजूद में आया है ऐसे नहीं आए हाँ, अभी अमला मेरे दोस्तों अगर कुर्बानी पर आ जाएगा अल्लाह इसकी कुर्बानी पर पूरे एमपी को पूरे आलम के लिए कबूल करवाएगा रोहालिफ का जरा भी खौफ ना करो हमारा बहुत शिद्दत है ये शिद्दत कब तक है जब तक पहनत सही रूप पर नहीं आती वरना अल्लाह हर जमाने का बात टूटा है और हर जमाने के अंदर कब मेरे दोस्तों बजूर को गलत फैमियों को अल्लाह ने दूर किया है इस जमाने का को कोई मसला मसला ही नहीं है दोस्तों मसला ही मसला है कुर्बानी के बनने और हमारे जितने तक आजे हैं चार महीने लगाएगा हमले से मतलब बैरून की जमात पांच महीने की कौन जाएगा जिसके चार महीने लगे वो जाएगा भाई वही जाएगा ना या कोई दूसरा जाएगा पैदल जमात चार महीने की कौन ले जाएगा भाई जिसके पहले चार महीने लगे अपनी पैदल जमात बनाकर ले जाएगा दो माह निजामुद्दीन का तकाजा कौन जाएगा जिसके चार महीने लगे अपना मुमी किला लगा कर दो माह निजामुद्दीन के लिए जाएगा मस्तूरात में किले में जाने के लिए क्या शर्त के चार महीने लगाया हुआ शर्त होना चाहिए तो वो हो शर्त है तो सारे तकाजे औरतों के मर्दों के अंदरून के बैरून के ये सारे तकाजे मुतलिक है चार महीने लगाने पहले हमला चार महीने पर तो आए फिर सारे तकाजे पूरा करने की काबू में आ जाए और फिर ये मशोरे की चीज है हमारा चार महीना दिया हमला मशोरे के ताबे भाई पिछले साल आपका कहा लगा मैंने पैदल जमात लेकर गया था मैं इस साल मशोरा करो ये एक चिल्ला लगा दो दोमा निजामुद्दीन के तकाजे पर जाए इसके लिए इनको तैयार करो या इस बार ये बैरून का तकाजा है और बैरून की जमात समझेंगे फिर पांच महीने बैरून के लिए इसके तैयार करो या आपके मशौरे वाले करेंगे हम और या, या दो महीने का तकाजा दो महीना भेजो या इस बार भाई अपनी मुस्तूरात की जमात बनाकर चिल्ला चिल्ले में जाए जो भी तकाजा होगा हम अपने आप को मशूरे के दावे करें कि वे मशूरे से हर साल मेरे चार महीने हैं मैं अपने चार महीने के लिए तैयार हूं ये छह महीने दोस्तों सामान का महीना चल रहा है मैंने कुल मौत पिस्तक की लीस्ट दी गई है हम में से कोई कसम खाकर नहीं कह सकता कि उस लिस्ट में मेरा नाम नहीं है कि वे कोई कह सकता है हो सकता हमारा नाम उस लिस्ट में आ चुका हम इरादे करके मेरे दोस्तों अपने आप को मेहनत में डाल तो दे अगर मुकद्दर में मौत लिखी है अल्लाह अपने रास्ते की मौत देगा अगर मुकद्दर में मौत लिखी है मेरे दोस्तों मरना तो है ही अल्लाह का, का काम करते दुनिया से जाएंगे तो मेरे भाइयों बहुत ही प्यारा बयान मुश्ताक मुंबई का अल्लाह इनको आजर दे कि ऐसे प्यारा बयान हमारे तक पहुंचाया और हमने आप लोगों तक पहुंचाया इसी में हमारी आखिरत की भलाई है और हमें दिन का काम करना चाहिए और हर हाल में पांच वक़्त की नुमाइश काम करनी चाहिए इसी में हमारी आखिरत की भलाई है और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए जजाकल्ला माशाल्लाह